एक गांव में एक छोटी सी चिड़िया रहती थी जिसका नाम था मोटू। मोटू बहुत ही चतुर और समझदार थी। उसका सपना था कि वो एक दिन उड़ने वाले पतंगों से दोस्ती करेगी। हर साल गांव के बच्चे पतंग उत्सव मनाते थे जिसमें वो अपने सपनों की पतंग उड़ाते थे। एक दिन जब पतंग उत्सव होने वाला था, मोटू ने सोचा कि क्यों ना वो अपनी अकेली पतंग बनाए। उसने छोटे छोटे रंग बिरंगी कागज की टुकड़े इकट्ठा किए और उन्हें अपने परों से बांध दिया। उसकी पतंग बहुत सुंदर बनी। अब मोटू ने सोचा कि अब तो सब उससे दोस्ती करेंगे। जब पतंग उत्सव शुरू हुआ, बच्चे अपनी पतंगें उड़ाने लगे। मोटू ने अपनी पतंग उड़ाई और वो आसमान में उड़ने लगी। हर कोई उसे देखकर हैरान हो गया। बच्चे समझे कि ये एक अलग तरह की पतंग है, लेकिन जब उन्हें देखा कि ये एक चिड़िया है तो उन्हें खुशी हुई। मोटू ने पतंगों के साथ उड़ते हुए उन्हें दोस्ती के लिए बुलाया। सब बच्चे हमसे अपने पास बुलाने लगे। मोटू ने उन्हें उड़ने के तरीके सिखाए और साथ में मिलकर पतंग उड़ाने लगे। उस दिन मोटू ने दोस्ती का असली मतलब समझा। दोस्ती वो होती है जिसमें हम सब साथ मिलकर खुशियां मनाते हैं और एक दूसरे को समझते हैं। इस प्रकार छोटी सी चिड़िया मोटू ने दोस्ती बनाई और सबके दिल जीते। उसने सबको ये सिखाया कि दोस्ती की कोई सीमा नहीं होती, चाहे हम कितने भी छोटे क्यों ना हों। कहानी पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना।